الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فما كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله المولانا العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم سورہ کہف کی آخری آیت کا ایک جز تلاوت کیا گیا ہے فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه احدا جس کا ترجمہ یہ ہے کہ جو شخص اپنے رب سے ملاقات کی امید رکھتا ہو یعنی جس کو یقین ہے کہ اللہ سے ملاقات کرنی ہے اللہ کے پاس جانا ہے تو اس کو دو کام کرنے چاہیے فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا پہلا کام تو یہ کہ وہ نیک اعمال کرے اعمال صالحہ کرے اور دوسری بات فرمائی گئی اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا حضرت معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالی عنہما یوں ارشاد فرماتے ہیں یہ آیت قرآن مجید کے نازل ہونے والی آیات میں سب سے آخری آیت ہے حافظ عماد الدین ابن کثیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ان کے اس قول کو نقل فرمایا اگرچہ کہ اور بھی سلسلے میں اقوال ہیں جیسے وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ کہ یہ قرآن کی سب سے آخری آیت ہے اور اسی طرح الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي تو اس میں تطبیق کے شکلیں بھی علماء نے پیش کی ہیں کہ احکام کے اعتبار سے آخری آیت الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ فکر معاد اور آخرت کی فکر کے اعتبار سے یہ آیات بہرحال جس شخص کو اللہ تعالیٰ سے ملنے کا یقین ہو اور ظاہری بات ہے کہ ملنا ہی ہے تو ارشاد فرمایا کہ اس کو عمل صالح کرنا چاہیے نیک کام کرنا چاہیے اور اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے نتیجہ یہ نکلا کہ الاعمال بالخواتیم اعمال کا دار و مدار خاتمے کے اعتبار سے ہوا کرتا ہے انجام اچھا تو سب اچھا اور اگر انجام برا ہے تو اللہ ہی حفاظت فرماوے الاعمال بالخواتیم اسی لیے فرمایا کہ اعمال کا دار و مدار خاتمے کے اعتبار سے ہوتا ہے چنانچہ مشہور واقعہ حضرت امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا جنہوں نے خلق قرآن کے مسئلے میں کافی مصیبتیں اور تکالیف برداشت کی ہیں ائمہ متبوعین میں سے ہیں
और हरमैन शरीफैन में फ़िक्ह हम्बली ही पर अमल किया जाता है। इतने बड़े दर्जे के इमाम जब उनके इंतकाल का वक्त करीब आ गया तो उनकी ज़ुबान पर ये अल्फाज थे, अभी नहीं अभी नहीं। तो बच्चों को बड़ा ताज्जुब हुआ, हाजरीन मजलिस भी बड़े शशोपन में रह गए कि हज़रत क्या फरमाना चाह रहे हैं, अभी नहीं अभी नहीं। फिर जब इफाका हुआ, वो कैफियत छट गई, तो फरमाने लगे शैतान मलून मेरे पास आया था और वो यूं कह रहा था कि अहमद तुम तो मेरे शिकंजे से बच गए, मेरे हाथ से निकल गए तुम। तो मैं उसके जवाब में उससे कह रहा था कि अभी नहीं अभी नहीं, यानी जब तक मेरा हुस्न खातिमा न हो, खातिमा बिल खैर और ईमान पर खात्मा न हो, मैं भी तेरे वसवसे से तेरे बहकाने से कैसे बच गया। तो मालूम हुआ कि अंजाम अच्छा तो सब अच्छा है। और इस मज़मून को बिलकद और बिल इरादा इसलिए मुंतखब किया गया कि अल्लाह तबारक ताला की तौफीक से रमज़ान के महीने में बहुत सारी इबादतें और आमाल सालिहा की अल्लाह ने तौफीक इनायत फरमाई, दुआओं की तौफीक हुई, कुरान की तिलावत, रोज़ा, तरावी वगैरह। और इस सिलसिले में अल्लाह की मदद के और नुसरत के शामिल हाल होने की वजह से तकरीबन 34 बयानात हुए हैं रमज़ान में। अल्लाह शर्फ कबूलियत से नवाजे, उसको सूदमंद और फ़ायदामंद बनाए। ताक रातों के 5 और 29 रमज़ान तक रोज़ाना दोपहर में एक बयान। बहुत सारे अहबाब के तासुरात आए कि हमने बड़े अहतमाम के साथ सुना, काफ़ी फ़ायदा भी हुआ। लेकिन जो चीज़ मुस्तकिल होती है, इस्तेकामत के साथ होती है, उसकी अहमियत व इफादियत भी ज़्यादा होती है। बाज़ अहबाब ने यहाँ तक कहा कि हमने उसको रिकॉर्ड कर लिया था और आज भी रात के 2-2 बजे तक हम उससे इस्तेफादा कर रहे हैं, सुन रहे हैं। अल्लाह ताला हम सब के लिए नाफे बनाए। लेकिन अर्ज ये करना है कि इस्तेकामत असल चीज़ है। आखिरी उन्वान जो रमज़ान में खिदमत में पेश किया गया था, उसमें यह बात भी आई थी, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह थुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइका, कि जिन लोगों ने यूं कहा कि हमारा रब अल्लाह है और उस पर जमे रहे, तो बवक्त मर्ग यानी मौत के वक्त फरिश्ते हाजिर होकर कहते हैं अल्ला तखाफू वला तहज़नू अबशिरू बिल जन्ना, कि तुमको खौफ और हुज़्न की चंदा ज़रूरत नहीं है, ख़तन ज़रूरत नहीं तुमको खौफ और हुज़्न की, और जन्नत की तुमको बशारत हो। तो इस्तेकामत असल चीज़ है। इसीलिए मशायख़ निज़ाम फरमाते हैं अल इस्तेकामत फ़ौक़ल करामा, कि इस्तेकामत का दर्जा करामत से भी बड़ा हुआ है। करामत वो तो मुजाहदे की वजह से, तपस्या की वजह से गैर मुस्लिम भी पेश कर सकते हैं, लेकिन असल चीज़ जो इस्तेकामत है वो करामत से बढ़कर है। और उस वक्त तक इस्तेकामत जबकि हुस्न खातिमा नसीब न हो, और उसके लिए मुस्तकिल इन आमाल की, इन अफ़ाल व अक़वाल की तजदीद करनी होगी, बार बार मुज़ाकरा करना होगा, आमाल पर नफ्स को उभारना होगा। क्योंकि नफ्स की खासियत अल्लाह ने बयान फरमाई इन्ना नफ्स लअम्मारतुम बिस्सू, कि इंसान का नफ्स उसको बुराई का हुक्म देता है तो उसको खींच कर जबर व इकराह के साथ अल्लाह के ताअत व फरमाबरदारी में डालना होगा। और जो दीन की बातें हमने सुनी या जो हम पहले से पढ़ते हैं या दीगर मशायखीन व उलमा इज़ाम से हमने इस्तेफादा किया, उसके मुताबिक अमल करना है। और जब इंशाअल्लाह इखलास व लिल्लाहियत के जज्बे से हम अमल पैरा होंगे तो अल्लाह ताला हुस्ने खातिमा भी नसीब फरमाएगा। क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद है कि तमोतून कमा तहयून, तुम्हारी मौत उसी हालत में होगी जिस हालत में तुम जिंदगी गुजारते हो, और वो तुहशरून कमा तमूतून, और उसी हालत में उठाया जाओगे जिस हालत में तुम्हारी मौत होगी। तो दीन पर जमना
इस्तकामत ये असल है। इसीलिए फरमाया खैरुल अमल मा कल्ल व दीमा अलैहि, कि बेहतर काम वो है जो बज़ाहिर थोड़ा हो लेकिन मुस्तकिल मिजाजे के साथ और दायमी तौर पर किया जाए। बाज़ मरतबा देखा गया कि रमज़ान में, अब तो लॉकडाउन की वजह से वो मनाजिर बहुत कम नज़र आए, लेकिन एक अजीब व गरीब कैफियत होती है, हत्ता कि बरादरान वतन भी उससे मुतासिर होते हैं। मसाजिद में नमाजियों की तादाद, रोज़ों का एहतमाम, तरावी, शबीने, इन्फाक फी सबीलिल्लाह वगैरह, और रमज़ान ख़त्म होने के बाद यकलख्त ईद के दिन से वो कैफियत अचानक ख़त्म हो जाती है। इस सिलसिले में बंदे ने एक बात अर्ज़ की थी कि हम रमज़ान के बंदे हैं या अल्लाह के बंदे हैं। दावत हम इस बात का करते हैं कि हम अल्लाह के बंदे हैं और यकीनन है, तो फिर रमज़ान के इख्तिताम के साथ ही ईद के अगले रोज़ से वो कैफियत क्यों ख़त्म हो जाती है। इसीलिए एक जुमला अर्ज़ किया गया था कि जो रमज़ान की इबादत करता था, रमज़ान ख़त्म हो गया, उसकी इबादत ख़त्म हो गई, और जो अल्लाह की इबादत करता था, फ़इन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, कि अल्लाह तबारक ताला जिंदा हैं, उनको कभी भी मौत नहीं आएगी, तो हम अल्लाह के बंदे बने। चुनाचे हज़रत तहरीर फरमाते हैं कि शरीयत से फिसलना दरअसल पुल सिरात से फिसलना है। शरीयत पर इस्तेकामत चाहिए, जमाव चाहिए, और कब तक? वाबुद रब्बक हत्ता यातिय कल यकीन, कि आप अपने रब की उस वक्त तक इबादत कीजिए ता के मौत ना आ जाए, तो मौत तक जमना है, और जब मौत यानी हुस्न खात्मा नसीब होगा तो फिर इंशाल्लाह बरज़ख की पुल सिरात के सारे मनाजिल आसान होंगी। इसलिए फरमा शरीयत से फिसलना पुल सिरात से फिसलना है, और पुल सिरात से जो फिसलेगा उसका अल्लाह ही हाफिज, और हर एक शख्स को पुल सिरात पर से गुजरना है। वह मिनकुम इल्ला वारिदुहा कान अला रब्बिक हतमम मग़ज़िया, कि तुम में से कोई शख्स ऐसा नहीं है कि जिसको पुल सिरात को पार न करना हो। जहन्नम के ऊपर एक पुल है, उससे गुजर कर जाना होगा। कोई बर्फ रफ्तारी से गुजरेंगे, कोई पलक झपकने के बकदर, कोई रेंगते हुए, और कुछ कट कट कर जहन्नम के अंदर गिर जाएंगे। तो शरीयत से फिसलना गोया पुल सिरात से फिसलना है, इसलिए इस बात को पेश नज़र रख कर इस्तेकामत को इख्तियार करना चाहिए। और इस्तेकामत के लिए क्या करना पड़ेगा? मुजाहदा करना पड़ेगा। अल्लाह का वादा वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, कि जो लोग हमारे रास्ते में मुजाहदा करते हैं, संघर्ष करते हैं, जिद्दोजहद करते हैं, वो यकीनन मंजिल मकसूद तक पहुँच कर रहेंगे। और मुजाहिदे की बहुत सारी तारीफें की गई, लेकिन सूफिया के इस्तेलाह में मुजाहिदा किसे कहते हैं? मुजाहिदे का मतलब ये है कि नफ्स के चोंचले पूरे करने से रोकना, ख्वाहिशात और मनचाही ज़िंदगी गुजारने से बतकल्लुफ़ मेहनत और मशक्क़त करके नफ्स को रोकना। अब ये मुजाहिदा कभी नफ्स के साथ करना पड़ता है, कभी शैतान के साथ, कभी मखलूक के साथ, क्योंकि यही चीज़ें हमारी दुश्मन है। अल्लाह ने कुरान में फरमाया शैतान लकुम अदुव्वुन फत्तखिज़ुहु अदुव्वा, कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है, तुम उसको दुश्मन बनाओ। और हज़रत जी ने एक जगह तो बड़ी अच्छी बात लिखी है कि दुश्मन में कितने अल्फाज होते हैं, कितने हरूफ हैं? चार हरफ हैं, दाल, शीन, मीम और नून। इस लफ्ज में चार हरूफ हैं। दाल से मुराद दुनिया, शीन से शैतान, मीम से मखलूक, और नून से नफ्स। और यही चीज़ें हैं कि जिसके चक्कर में पड़कर इंसान आखिरत को भुला बैठता है, आखिरत की तलब से गफलत बरती जाती है। दुनिया के बारे में फरमा हुब्बुद दुनिया रअसु कुल्ल खतीआ, दुनिया की मोहब्बत हर बुराई की जड़ है। शैतान के बारे में आयत सुनी आपने अभी, इन शैतान लकुम अदुव्वुन फत्तखिज़ु अदुव्वा, कि शैतान तुम्हारा दुश्मन है, तुम उसको दुश्मन बनाओ। मखलूक ज़ुय्यिना लिन्नास हुब्बु शहवाति मिनन निसाई वल बनीन वल क़नातीर अल मुक़न्तरा, एक मज़मून मुस्तक़िल इस सिलसिले में आया था कि मरगूबात में औरतें, माल व औलाद, बाल बच्चे, घोड़े, सोने चांदी के रेल पेल, ये सारी चीज़ें मखलूक में आती हैं। और नफ्स, ये तो बहुत बड़ा अजीब व गरीब दुश्मन है, भरोसा नहीं कुछ इस नफ्स अम्मारा का, आए ज़ाहिद,
फरिश्ता भी ये हो जावे तो इससे बदगुमा रहना। तो मुजाहदा करना पड़ेगा मुस्तकिल तौर पर। और याद रखिए अल्लाह ताला ने इंसान की फितरत में ये चीज़ रखी है कि जैसे माहौल में रहता है गैर महसूस तरीके से उसके असरात मुरतब होते ही हैं। अल्लाह ने चीज़ों में जैसे तासीर रखी है हरादत हरारत बुरूदत यानी गर्मी ठंडी, फिर इसी तरह और भी चीज़ें बुखार वगैरह के मामले के अंदर, तो इसी तरह माहौल का भी लामहाल असर पड़कर रहता है। और इंसान को इस्तेकामत के साथ इस पर जमना है, इस्तेकामत हासिल करना है ता आके मौत ना आ जाए, मुस्तकिल मुजाहिदा ही। और उसके लिए खातिमा बिलखैर जिसको कहते हैं यानी ईमान के साथ आफियत व सलामती के साथ अगर उसने खातिमा नसीब हो जाए तो माशाल्लाह फिर फकत फाजा फौजन आजीमा, बहुत बड़ी कामयाबी उसको मिल गई। तो आज ये अर्ज करना है कि हुस्न खातिमा के अस्बाब क्या हैं, यानी वो कौन सी चीज़ें हैं कि जिसको इख्तियार करने से हुस्न खातिमा नसीब होगा। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे आमाल तो ऐसे हैं जो हमारी ज़िंदगी में पहले ही से हैं, या तो उधर तवज्जो मबजूल नहीं होती या फिर हम बग़ैर एहसास के सरसरी तौर पर कर गुजरते हैं। लेकिन आज इस सबक को इसलिए दोहराना है कि हुस्न खातिमा के 10 आमाल हैं, 10 यानी जिसके ज़रिए से ईमान पर मौत नसीब होगी इंशाअल्लाह। और फिर ईमान पर जब मौत नसीब होगी अल्लाह ताला उखरवी कामयाबियाँ और अपने रजा से भी हम इकरार फरमाएंगे। तो हुस्न खातिमा के 10 आमाल हैं और हम उसको गौर से सुने और सुनकर अमल करने की कोशिश करें, क्योंकि हम में से हर एक शख्स यही चाहता है कि मुझे हुस्न खातिमा नसीब हो, खातिमा बिलखैर हो जाए, जिसके मुनासिबत से आयत पढ़ी गई थी फमन कान यरजू लिक़ा रब्बिही फलयअमल अमलन सालिहा, कि जो अपने रब से मुलाकात का यकीन रखता हो उसको अमल सालेह करना चाहिए और अल्लाह की इबादत और बंदगी में किसी को शरीक नहीं करना चाहिए। उन 10 चीज़ों में मशायख ने सबसे पहली चीज़ जो लिखी है वो नज़र की हिफाजत है। बज़ाहिर ये चीज़ छोटी मालूम होती है लेकिन इसका मामला तो ऐसा तहसबून वहीना वह इंदल्लाह अज़ीम, तुम इसको सरसरी समझते हो हालांकि अल्लाह के पास ये बहुत बड़ा पाप और बड़ा गुनाह है। क्योंकि नज़र के बारे में हदीस में फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, यह शैतान के तीरों में से एक तीर है, सहमु मिन सिहा में इबलीस शैतान के तीरों में से एक तीर है। और जो शख्स अल्लाह से डर कर अपने नज़र की हिफाजत करेगा वो ईमान की हलावत को अपने दिल में महसूस करेगा, क्योंकि मोहब्बत में गीरत होती है। और अल्लाह तबारक तआला सबसे ज्यादा बागीरत हैं। खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बुखारी शरीफ की रिवायत है कि किसी का बांदी, किसी की बांदी या किसी का गुलाम अगर बदकारी करे तो आका कितना गुस्सा आता है, फरमाया फल्लाहु अग़यौ, अल्लाह तबारक तआला उससे भी ज्यादा बागीरत हैं, अल्लाह तबारक तआला बाहया हैं। फिर अल्लाह इसको कैसे बर्दाश्त करेंगे कि अल्लाह के बंदे होकर गैरुल्लाह से मोहब्बत करें, गैरुल्लाह से ताल्लुकात इस्तवार करें, उसकी मोहब्बत को अपने दिल में जगह दें। हज़रत थानवी अलैहि रहमान ने बयानुल कुरान में एक बहुत अच्छी मिसाल दी है कि मियाँ बीवी का मामला, जबकि वो आपस में न एक दूसरे के खालिक हैं न मालिक हैं न राज़िक हैं, कुछ नहीं, अल्लाह के कानून के मुताबिक एक अजनबी लड़की को एक लड़का अपने निकाह में कबूल करता है और बस, कि मैंने उसको इतने इतने मकदार महर के आवाज़ में अपने निकाह में कबूल कर लिया। हजरत फरमाते हैं कि मियाँ बीवी दोनों का मामला अब कैसे होता है, न शौहर अपनी बीवी में किसी की शिरकत बर्दाश्त करता है, न बीवी अपनी मोहब्बत के अंदर शौहर से किसी और की शिरकत बर्दाश्त करती है, कतई नहीं। हत्ता कि अगर कोई बागीरत और बाहया है और उसको पता चले कि उसकी बीवी निकाह में तो इसके है लेकिन किसी और के साथ वो ताल्लुकात इस्तवार कर रही है, अपने मुस्कुराहटें किसी और के लिए बिखेर रही, तो बर्दाश्त करता है? हरगिज नहीं। इसी तरह बीवी यूं कहेगी कि मैं फाका बर्दाश्त कर सकती हूँ, भूख बर्दाश्त कर सकती हूँ, सादी सीधी जिंदगी मुझे बर्दाश्त है, मैं तंगी और
मुख्तलिफ परेशानियों और मसाइल के साथ जिंदगी गुजारने के लिए तैयार हूं, लेकिन आप किसी और के साथ ताल्लुकात इस्तवार करें, मेरे निकाह में होते हुए मैं कतई किसी को बर्दाश्त नहीं कर सकती। तो अब जाहरी बात है कि जब एक इंसान अल्लाह के कानून के मुताबिक अजनबी लड़का और लड़की जन्म शो बनते हैं, मियाँ बीवी बन जाते हैं, तो वो किसी की शिरकत बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो अल्लाह कैसे बर्दाश्त करेगा। इसीलिए फरमाया कि नज़र की हिफाजत ये सबसे अहम चीज़ है जिससे हुस्न खातिमा नसीब होगा, क्योंकि जब किसी पर मोहब्बत की निगाह डालेगा तो अल्लाह तबारक तआला को गीरत आएगी और अल्लाह तबारक तआला गजबनाक होकर फरमाएंगे कि तू मेरी मोहब्बत के अंदर किसी और को शरीक करते हुए ललचाई निगाह और शहवत की निगाह जब उस पर डाल रहा है तो तू बागी है। ये वजह कि हजरत हसन बसरी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने एक अजीब बात इरशाद फरमाई कि मैंने तो तौहीद को एक धोबन से सीखा है। पड़ोस में एक धोबी जोड़ा रहता था, मियाँ बीवी। फरमाते हैं गर्मा का जमाना था, मैं रात में छत पर सोया हुआ था, मेरी आंख खुली तो देखा कि पड़ोस में कुछ तेज व तुंद आवाजें आ रही थी, कुछ गजबनाक किस्म की बातें हो रही थी, लड़ाई चल रही थी मियाँ बीवी में। मैंने गौर किया तो वो धोबन कह रही थी अपने शोहर से कि मैंने आपके लिए फाका बर्दाश्त किया, भूख बर्दाश्त की, सर्दी गर्मी बर्दाश्त की, सब बर्दाश्त किया, लेकिन अब आप मेरे अलावा किसी और के साथ मोहब्बत कर रहे हैं, किसी और की तरफ निगाह डाल रहे हैं, तो मैं इसको कतान बर्दाश्त नहीं कर सकती। मैं सब कुछ बर्दाश्त कर सकती हूँ लेकिन शिरकत बर्दाश्त नहीं कर सकती। हज़रत हसन बसरी फरमाते हैं उसके जुमला सुनकर फौरन कुरान की मुझे ये आयत याद आ गई, इन्नल्लाह ला यग़फिर युशरक बिह व यग़फिर मा दून ज़ालिक लिमन यशा, कि अल्लाह शिर्क को हरगिज़ माफ़ नहीं फरमाएंगे और उसके अलावा जिस गुनाह को चाहेंगे अल्लाह तबारक तआला माफ़ फरमा देंगे, उसके अलावा जिस जुर्म को चाहेंगे माफ़ फरमा देंगे। तो फौरन फिर मुझे एहसास हो गया कि अल्लाह जल्ल जलालहू अम्मा नवालहू वाकई कितने अजीम इनामात और एहसानात अल्लाह तबारक तआला के, फिर अल्लाह अपनी मोहब्बत में किसी और की शिरकत कैसे बर्दाश्त कर सकते हैं। चुनाचे सबसे पहली चीज़ तो ये है निगाहों की हिफाजत, जिसके ज़रिए से इंशाअल्लाह हुस्न खातिमा नसीब होगा। और कितनी अजीब बात है कि जो अल्लाह से डर कर अपने निगाह की हिफाजत करता है, अल्लाह तबारक तआला उसी वक्त उसको ईमान की हलावत अता फरमाते हैं और अपने दिल में उसको महसूस करेगा। इसीलिए एक बुत तो पत्थर के होते हैं मंदिरों में रखे हुए, इधर उधर रखे हुए, और एक बुत हैं तखय्युल के। तखय्युल यानी अपना ख्याल महबूब किसी को बना लिया, बुत बनाया और उसके ख्यालात दिल व दिमाग के अंदर रच बस गए हैं। कुरान मजीद ने कहा फरात मन इत्तखज़ इलाहु हवा, क्या आपने उस शख्स को नहीं देखा कि जिसने अपने ख्वाहिशात को अपना खुदा बना लिया है। तो तखय्युल के बुत को भी तोड़ना है और पत्थर के बुत से तो अल्हम्दुलिल्लाह हम बचे हुए हैं। कितना ताज्जुब होगा किसी शख्स को आप देखें कि वो किसी बुत की परस्तिश कर रहा है, कहीं जाकर पत्थरों के सामने सजदा रेज है तो ताज्जुब करेंगे कि आप तो कलमा गौर ये कर रहे हैं, लेकिन तखय्युल के बुत जो दिल दिमाग के अंदर बैठे हुए हैं और उसकी परस्तिश हो रही है, अल्लाह की मोहब्बत में अगर उसको शरीक किया है तो फिर ये जुर्म नहीं तो क्या है। इसलिए फरमाया कि हलावत ईमान निगाहों की हिफाजत से नसीब होगा। और पहली चीज़ जो बुनियादी हैसियत रखती है, जिसको हुस्न खातिमा मतलूब है, मकसूद है, ख्वाह वो मर्द हो या औरत, अपने निगाहों की हिफाजत करें, क्योंकि अल्लाह ने दोनों को हुक्म फरमाया सूरह नूर में, قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن, आप ईमान वालों को कहिए कि अपने निगाहों की हिफाजत करें, मर्द और औरतें दोनों। चुनाचे ईमान की हलावत अल्लाह तबारक तआला उसको अता फरमाते हैं, और ईमान की हलावत हमको नसीब हुई या नहीं उसका टेस्ट कैसे होगा, उसके लिए कोई किट तो नहीं है। आजकल किटों का पीरियड चल रहा है, डुप्लीकेट किटें आ रही हैं, कोई नेगेटिव निकल रहा है, कोई पॉजिटिव, कोई कुछ, लेकिन ईमान की हलावत को टेस्ट करने के लिए क्या है। फरमाया कि ईमान की हलावत को टेस्ट करने की पांच अलामत हैं, पांच निशानियां हैं, उसके जरिए से हम टेस्ट कर सकते हैं कि ईमान का मजा, ईमान का जायका मुझको नसीब हुआ या नहीं हुआ है। पहली चीज, इबादत में मजा आने लगता है, तिलावत में, जिक्रुल्लाह में, इन्फाक फी सबीलिल्लाह में,
किसी मजबूर व बेकस की मदद करने में, कलमे हक कहने में, इबादत की जितनी भी किस्म है, ईमान बिजो सबून शुबा, ईमान की 70 से ज्यादा शाखें, तो उन तमाम चीजों में मजा आने लगता है इबादत में। मस्जिद के अंदर दिल लगता है, जैसे फरमाया कि ईमान वाले की मिसाल मस्जिद में ऐसी है जैसा कि मछली पानी में, और मुनाफिक की मिसाल मस्जिद में ऐसी है कत्तैर फिल कफस, कि जैसे परिंदा पिंजरे के अंदर, कि वो बेचैन होता है निकलकर भागने के लिए फड़फड़ाता है, और ईमान वाला जैसे मछली को पानी में सुकून नसीब होता है, मस्जिद के अंदर सुकून नसीब होता है। तो पहली अलामत ये है हलावत ईमान के हासिल होने की, इबादत में आदमी को मजा आने लगे। और मजे के लिए इबादत नहीं करना है, यह रूहानी मजा है, तबीयत में बशाशत होती है, सुकून नसीब होता है, तमानियत आती है। हजरत जी ने एक जुमला लिखा है कि हमको अब्दुल लुत्फ नहीं बनना है, अब्दुल लतीफ बनना है। अब्दुल लुत्फ यानी मजे का बंदा, कि मजा आया तो इबादत की और मजा नहीं आया तो इबादत नहीं किया। नहीं, हम तो अब्दुल लतीफ हैं, यानी जो अल्लाह मेहरबान है उसके बंदे हैं। इबादत मजे के लिए नहीं करना है, लेकिन इबादत का खासा यह है कि आदमी को रूहानियत, तस्कीन, राहत व आराम महसूस होता है। दूसरी चीज, दूसरी निशानी उसकी ये है कि शहवात का छोड़ना आसान हो जाता है। जिसको ईमान का मजा मिल गया, शहवात उससे आसान से छूट जाते हैं। और शहवात एक जामे लफ्ज है जिसमें गैरुल्लाह की सारी मोहब्बतें आ गई हैं, उसका छोड़ना आसान होता है। हजरत अबू उमामा रज़ियल्लाहु ताला ने एक मरतबा हुजूर से सवाल किया था कि ईमान की निशानी क्या है, कि मैं मोमिन हूं इसका कैसे पता चले। अल्लाह जज़ाए खैर दे सहाबा को, बेहतरीन बात पूछी, और अल्लाह के नबी ने बड़ा जामे जवाब इनायत फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फरमाया असरत का हसनतुक व असात का सय्यातुक फअंत मोमिन, यानी जब तुमको नेकी करने के बाद खुशी हो और बुराई होने के बाद तुम्हारा दिल दुखे, दिल महसूस कर रह जाओ, तकलीफ हो, तो इस बात की निशानी कि तुम मोमिन हो। अल्हम्दुलिल्लाह, इस असरत का हसनतुक, यानी तुम्हारी नेकियों से तुम्हें खुशी महसूस होती है और बुराई से तकलीफ होती है, तो इस बात की दलील है कि तुम मोमिन हो। तो शहवात का छोड़ना आसान होता है ईमान का मजा मिलने के बाद। तीसरी चीज, मशक्कत का उठाना भी आसान होता है, दीन के लिए मशक्कत उठाना। जैसे रोजे में बाहर बात है मुस्तकिल मशक्कत थी, 12-14 घंटे तक आदमी भूख और प्यास को अल्लाह के लिए बर्दाश्त कर रहा है, रात में 1.5-2 घंटे तरावी का क़याम हो रहा है, जिक्रुल्लाह के लिए अपने चौंचलों को छोड़ना पड़ रहा है, वक्त की कुर्बानी देनी पड़ रही है, तो मशक्कत का उठाना आसान हो जाता है। अज मोहब्बत तलखा शीरी शवत, यानी मोहब्बत जब हो जाती है तो फिर कड़वी चीज़ें भी मीठी लगने लगती हैं। साहबा ने कितना इसार किया और कुर्बानी की है, 20वीं मरतबा हमने उसका वाकया सुने, सिर्फ एक वाकया सुनते हैं। हजरत ज़ैद बिन सकन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जो ग़ज़वा उहद के अंदर शहीद हुए, तीर और तलवार के 80 से ज़ायद ज़ख्म इनके जिस्म मुबारक पर थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनके सरहाने पहुँचे, आपने सलाम फरमाया, जवाब देने की भी ताकत नहीं थी हजरत ज़ैद में, लेकिन पहचान लिया कि ये मेरे आका की आवाज़ है, रहमत मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ है। किताब में एक अजीब बात लिखी है कि पूरे बदन की कुव्वत को जमा किया, जस्त लगाई और हुजूर के कदमों से थोड़ा सा करीब हो गए, खिसक गया, और उसी हालत में उनकी रूह परवास कर गई। और गोया जुबान हाल से यूं कह रहे थे, आका तेरी मेराज तो ये है कि तू लहू व कलम तक पहुंचा, तेरी मेराज तो ये है कि तू लहू व कलम तक पहुंचा, मेरी मेराज ये है कि मैं तेरे कदम तक पहुंचा। तो मशक्कत का उठाना आसान हो जाता है। नंबर 4, मुसीबत में राहत महसूस होने लगती है, यानी कोई बहुत थोड़ी बहुत परेशानी आती है तो आदमी शिकवा शिकायत नहीं करता, बोम पिटारा नहीं करता, वो कहता है कि भाई अल्लाह की मर्जी है, जिस हालत में अल्लाह तबारक तआला रखे। चुनाचे एक बुजुर्ग पर फाके के हालात आए तो वो रो भी रहे हैं और अल्लाह का शुक्र भी अदा कर रहे हैं, भूख की वजह से रो रहे हैं बिलक बिलक कर, जैसे छोटे बच्चे रोते हैं और उस पर अल्लाह का शुक्र भी अदा कर रहे हैं। एक शख्स ने कहा, हजरत ये अजीब कैफियत है, हमारे समझ में नहीं आती, क्या आप रो भी रहे हैं और अल्लाह का शुक्र भी अदा कर रहे हैं। फरमाया कि हाँ, रोना तो इस पर आ रहा है कि भूख की तकलीफ बर्दाश्त नहीं हो रही फाके की वजह से, और शुक्र इस पर अदा कर रहा हूं कि
कि ये दौलत तो अल्लाह अपने नेक बंदों को अता फरमाते हैं फाके की और परेशानी की, और मैं उन मुकर्रबीन में अल्लाह के चुनिंदा बंदों में से कहा, इस पर मैं अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा हूँ। यही तो वजह थी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कितने फाके आए हैं। दो दो महीने चूल्हा नहीं जलता था आपके घर के अंदर, कहीं से एक आध मरतबा रोटी का टुकड़ा हजरत फातिमा के पास आया तो अब्बू की खिदमत में पेश किया, आपने फरमाया कि बेटी 3 दिन के बाद ये पहला टुकड़ा है, लुकमा है, जो तुम्हारे बाप के मुंह में जा रहा है। तो गर्ज ये कि फाका, उसके ऊपर मुसीबत है बज़ाहिर लेकिन राहत महसूस हो रही, शिकवा शिकायत नहीं। और पांचवी चीज ये कि रजा बिल कजा, यानी अल्लाह के फैसले पर आदमी राजी होता है। ये 5 अलामत हैं इस बात की कि हमें ईमान की हलावत नसीब हो गई है। रजा बिल कजा का क्या मतलब? अल्लाह के फैसले पर हम राजी हैं, जिस तरह अल्लाह ताला ने रखा है। जैसे किसी ने कहा न तो हिज्र अच्छा है न विसाल अच्छा है, न हिज्र अच्छा है न विसाल अच्छा है, यार जिस हाल में रखे वो हाल अच्छा है। हिज्र कहते हैं जुदाई को और विसाल कहते हैं मिलने को, मतलब जिस हालत में अल्लाह ताला रखते हैं वो हाल अच्छा है। चुनाचे एक हदीस है, अल्लाह तबारक तआला ने सबसे पहले कलम को पैदा फरमाया और फरमाया कि उक्तुब लिख, तो अब कलम ने सबसे पहले लिखा इन्ननी अनल्लाह ला इलाहा इल्ला अना मुहम्मदुन रसूली। सबसे पहले जो कलम ने लिखा, अल्लाह ने सबसे पहले कलम को पैदा फरमाया और उस फरमाया कि लिख, तो अल्लाह ताला ने कलम को जब हुक्म दिया तो उसने सबसे पहले यह इबारत लिखी कि मैं ही अल्लाह हूं और मेरे अलावा कोई इबादत के लायक नहीं है और मोहम्मद मेरे रसूल हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उसके बाद कलम ने लोहे महफूज के ऊपर ये लिखा मल्लम यस्तस्लिम बे कजाई वलम यस्बिर अला बलाई वलम यश्कुर अला नुअमाई फलयतकिद रब्बन सिवाई, कि जो मेरे फैसलों को तस्लीम न करे, मैंने जो भी फैसला किया उरूज जवाल नरमी गर्मी राहत मुसीबत वगैरह, जो मेरे फैसले को तस्लीम न करे और मेरे मुसीबतों पर सब्र न करे, अल्लाह फरमा रहे हैं हदीस कुदसी है, और मेरी नियमतों पर शुक्र न करे फलयत्तखिज रब्बन सिवाय, को मेरे अलावा किसी और को अपना रब बना ले, तो रजा बिल कजा नसीब होती है पांचवी चीज। फिर हुस्न खातिमा के जो 10 आमाल हैं उसमें दूसरा अमल है मिसवाक की पाबंदी। कितना आसान अमल है, अल्लाह के बहुत सारे बंदे और बंदियां उसका एहतमाम करते हैं और बहुत सारे एहतमाम भी नहीं करते। हालांकि मिसवाक के सिलसिले में खुद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने कई अहादीस जमा की हैं, उलमा फरमाते हैं कि मिसवाक के फजाइल के 40 या 70 तक अहादीस हैं। खुद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं जिब्रील अमीन मुझे मिसवाक के बारे में बार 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 इतनी वसीयत करते थे, मुझे डर लग गया कि शायद मैं अपना मुंह छील लूं। हत्ता कि खुद आपकी जिंदगी के आखिरी अय्याम हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला फरमाती हैं कि मेरे भाई अब्दुर्रहमान आए, उनके हाथ में मिसवाक थी, हुजूर ने एक मखसूस अंदाज में उनके तरफ देखा तो मैं महसूस करने लग गई, क्योंकि मिजाज शनास नबूवत थी। अपने भाई के पास से मिसवाक ली, अपने मुंह में चबाकर उसको नर्म किया और फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह में फेरा है, और उसके बाद थोड़ी देर में आपकी वफात हुई। हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा इस पर फख्र फरमाती थी, आखिर वक्त में मेरा और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लुआब मुबारक मिल गया था, एक साथ हो गया था। तो हुस्न खातिमा नसीब होने के लिए दूसरी चीज है मिसवाक का एहतमाम। कितनी बड़ी फजीलत है आप इससे अंदाजा लगाइए कि वो नमाज जो मिसवाक वाले वजू से पढ़ी जाती है उस नमाज से 27 गुना ज्यादा सवाब रखती है जो बगैर मिसवाक के पढ़ी जाए, 27 दर्जे। मामूली बात है। शामी के हवाले से हजरत जी ने 2 बातें नकल फरमाई मिसवाक के बारे में, एक तो उसके पकड़ने का सुन्नत तरीका, कितना कामिल मजहब है हमारा मजहब इस्लाम कि मिसवाक के पकड़ने की तालीम दी गई अल्हम्दुलिल्लाह, कि 3 उंगलियां ऊपर हो, छुंगली यानी सबसे छोटी उंगली जिसको खिंसर कहते हैं या अपने इलाके में कर उंगली कहते हैं वो नीचे हो, और अंगूठे से और ऊपर की 3 उंगलियों की जो सरा होती है उसको पकड़कर फिर अपने मुंह के अंदर उसको मिसवाक को फेरे दांतों के ऊपर। तो ये तो एक सुन्नत तरीका, उसका हवाले शामी से नकल किया। और दूसरी बात अल्लामा शामी रहमतुल्लाह अलैह ये फरमाते हैं कि जो शख्स मिसवाक का एहतमाम करता है अल्लाह तबारक तआला आखिर वक्त में उसको कलमे शहादत नसीब फरमाएंगे, उसके जुबान पर
शहादतें जारी होंगी, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह या कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ये हुस्न खातिमा के लिए जिन 10 कामों को करना है उसमें से 2 काम ये हो गए। तीसरी चीज फरमाया शुक्र का अदा करना, यानी अल्लाह ताला की नियामतों पर, ईमान पर, अल्लाह की दी हुई सारी चीजों पर शुक्र करना, क्योंकि लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र करो तो मैं नियामतों में इजाफा करूंगा, और अगर नाशुक्री करो तो मेरा अजाब बड़ा सख्त है। तो अल्लाह की नियमतों में शुक्र, और सबसे बड़ी नियमत ईमान की है, क्योंकि ईमान एक वो दौलत है कि सारे कायनात मिलकर भी उसका मुकाबला नहीं कर सकती। अल्लाह तबारक तआला हजरत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अगर कोई इखलास के साथ एकाद मरतबा अल्लाह कह ले या एकाद मरतबा कलिमा पढ़ ले, यकीनन वो जन्नत में दाखिल होगा। और ये गंगोही अलैह रहमा का जुमला हदीस की रोशनी में है कि जिसने कलिमे का इकरार कर लिया यकीनन एक दिन जन्नत में दाखिल होकर रहेगा। तो अल्लाह की नियमतों पर शुक्र करना, और सबसे बड़ी नियमत ईमान और आमाल सालेह, आफियत की जिंदगी। एक बुजुर्ग को अल्लाह ने बहुत सारी नियमतें अता फरमाई, लेकिन एक अजीब अंदाज उनका नियमतों पर, उन्होंने रोना शुरू कर दिया कि बारे इलाहा नियमतें मुझ पर बारिश के खतरों की तरह बरस रही हैं, और अब मैं दुआ करता हूं कि बारे इलाहा नियमतों को रोक लीजिए मुझसे। कहीं आप ऐसा सुन सकते हैं? और वो यूं कहते थे, उनके सामने कुरान की आयत थी, कहीं ऐसा न हो क़यामत में अल्लाह ताला फरमाए अधबतुम तय्यिबातकुम फी हयातिकुम अद्दुनिया वस्तमतअतुम बिहा, कि तुमने अपने आमाल सालेह का बदला दुनिया में ले लिया, दुनिया ही में फायदा उठा लिया, आज हमारे पास कुछ नहीं। चुनाचे वो नियमतों की कसरत पर रोने लग गए और फरमाते के बारे लहा इन नियमतों को मौकूफ कर दीजिए। उनको इल्हाम हुआ कि ये नहीं हो सकता, बल्कि हम नियमतों पर जो तुम शुक्र करते हो उसकी वजह से लाजी दन्नकुम के जाबते के तहत मजीद नियमतों में इजाफा करते रहेंगे। तुम शुक्र करते हो तो हम नियमतों में इजाफा करेंगे, जब तुम शुक्र बन नहीं करते तो नियमतों का इजाफा भी बन नहीं होगा। तो इसलिए ईमान और आमाल सालेहा ये अल्लाह ताला की नियमतें हैं। इसी तरह बहुत सारी नियमतें, वइन तउद्दू नियमत अल्लाह ला तुहसूहा, तुम अल्लाह की नियमतों को गिनना चाहो तो गिन भी नहीं सकते। उन नियमतों पर तुम अल्लाह तबारक ताला का शुक्र करो। फिर उसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुक्र के तरीके हमको सिखलाए हैं। अल्लाह ताला पूरी उम्मत की तरफ से आपको अजर अजीम अता फरमाए, अजर जजील अता फरमाए, कैसी छोटी छोटी और अजीब व गरीब दुआएं कि उम्मत अगर उसके पढ़ने का एहतमाम करे तो गोया हम हमेशा का शुक्र करने वाले बन जाएंगे। मसलन रज़ियतु बिल्लाहि रब्बा वबिल इस्लाम दीना वबि मुहम्मदिन नबिया, क्या तर्जुमा इसका कि मैं अल्लाह के रब होने के एतबार से, इस्लाम के दीन होने पर और मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी होने पर राजी हो गया, मैं इस पर खुश हूं, दिल के गहराइयों से अल्लाह ताला की इस नियमत उज़्मा की मैं कद्र करता हूं। तो अल्लाह ताला की नियमतों पर हम शुक्र करें। चौथी चीज, चौथा अमल कि जिसके जरिए से उसने खातिमा नसीब होता है, हम सदकात का एहतमाम करने वाले बन जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह सब सदका करते हैं, ये नहीं कि उहद पहाड़ के बराबर सदका हो, अपने बिसात के मुताबिक इत्तकुन्नार वलो बिशिक्क तमरा, हदीस के अल्फाज हैं, बुखारी की रिवायत है कि तुम जहन्नम की आग से बचो अगरचे खजूर का टुकड़ा ही क्यों ना हो। क्योंकि सदकात के बारे में तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस है, इन सदकता तुदफ़ो ग़ज़ब रब्बी, के सदका अल्लाह के गुस्से को टाल देता है, अल्लाह के गुस्से को रोकता है और बुरी मौत से हिफाजत करता है। बहुत दिनों पहले बंदे ने किताब पढ़ी थी, उसका नाम याद नहीं आ रहा है मुझको अभी, मिस्र का वाकया था। एक शख्स ऐसे मोहलिक बीमारी का शिकार हो गया कि उस जमाने के जितने अतिबार डॉक्टर्स थे सब ने कह दिया कि तुम्हारा बचना नामुमकिन है, तुम्हारी मौत यकीनी है। बहुत परेशान हो गया, सारे हुकमा जवाब दे चुके थे उस जमाने के, बहुत पुराना वाकया 700-800 साल पहले का। अब वो शख्स समझ गया कि अब मेरा आखिरी वक्त आ गया, वक्त मौत। चुनाचे सारा सरमाया पूंजी जितनी थी सब इलाज पर सर्फ हो चुकी थी। एक मकान था जिसमें उसने बूदोबाश अख्तियार की थी, जहां रहता सहता था, उस मकान को उसने फरोख्त कर दिया और उसके पूरे जितने पैसे आए थे फुकरा और मसाकीन में सब सदका कर दिए, खैरात कर दी। अल्लाह ताला ने सेहत अता फरमाई। हुकमा परेशान हो गए, सबकी तशख्स यही थी कि अब ये कब्रस्तान के अंदर पहुंचने वाला है,
कब्र के बिल्कुल करीब किनारे पर ठहरा हुआ, मौत वहां की होगी लेकिन सेहत होगी तो आखिर कैसे होगी। उनसे पूछा गया कौन से हकीम से आपने इलाज करवाया, किसका नुस्खा कारगर हुआ, तो उन्होंने कहा कि मैंने सबसे बड़े हकीम मुखबिर सादिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नुस्खे पर अमल किया है। यह हदीस मेरे निगाहों के सामने से गुजरी कि सदका अल्लाह के गुस्से को टालता है और बुरी मौत से हिफाजत करता है, तो मैंने अपनी आखिरी पूंजी भी अल्लाह के रास्ते में खैरात कर दी, अल्लाह ताला ने उसके जरिए से मुझको सेहत अता फरमाई। यही वजह थी कि हमने देखा होगा, आपने भी महसूस किया होगा कि पहले के बड़े बूढ़े छोटे बच्चों के जरिए से सदका करवाते थे, उसका मकसद देखते कि उन इन्फाक फी सबीलिल्लाह का जज्बा उनमें पैदा हो और दूसरा उन बच्चों से बलाएं और मुसीबतें टल जावे। तो सदका छोटा हो या बड़ा हो उसकी अहमियत नहीं है, बल्कि असल चीज नीयत, किस नीयत से आदमी खर्च कर रहा है, अल्लाह की रजा मकसूद है। फरमा वलो बेशक के तमारा कि खजूर का टुकड़ा ही क्यों न हो। रमजान में हदीस शरीफ पढ़ी गई थी बुखारी के हवाले से, हजरत आयशा रज़ियल्लाहु ताला के पास एक खातून आई सवाल करने के लिए, उसके साथ दो छोटी बच्चियां थी। हजरत आयशा के पास कुछ नहीं था घर में, आपने खजूर उठाकर हवाले कर दी तो उसने उस खजूर के दो टुकड़े किए और उन दोनों बच्चियों का आधा आधा टुकड़ा खिलाया। वो औरत चली गई, उनके जाते ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ले आए तो हजरत आयशा ने पूरा वाकया बयान फरमाया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं जो अपने बच्चों की परवरिश में इस तरह की मशक्कत बर्दाश्त करता है उस पर कुछ हालात आते हैं, अल्लाह ताला उनके खिदमत और परवरिश की बुनियाद पर उसको जन्नत का दाखिला नसीब फरमाएंगे। तो असल चीज नीयत है खर्च करने में, चीज छोटी हो या बड़ी हो लेकिन अल्लाह की रजा मतलूब है तो बाज़े मरतबा राय के बराबर चीज उहद पहाड़ से बराबर सवाब दिलाने का जरिया बन सकती है, और हुस्न नीयत और इखलास न हो तो पहाड़ के बराबर चीज भी फिर राय के दाने के बराबर सवाब नहीं दिला सकती। एक बुजुर्ग का वाकया लिखा है हजरत जी ने कि उनको खाने के लिए आलू मिल गए थे, आलू इसके अलावा कोई खाने के लिए था ही नहीं कोई चीज, बस उस पर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहे हैं कि अल्लाहुम्मा लकल हम्द वलकल शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वगैरह, तो दूसरे एक शख्स ने देखकर कहा कि सड़े हुए आलू खाने को मिले हैं और उस पर अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा है, ये भी कोई शुक्रिया की चीज है। उसके जहन में था कि शायद मुर्गे मुसल्लम चिकन 65 मटन बिरयानी वगैरह हो तो शुक्र करना चाहिए, अब ये सादे खाने पर आलू पर क्या शुक्र किया जाए। उन्होंने फरमाया कि नहीं, इस पर भी मैं अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा हूं, तो ये मत देख कि मुझको कुछ सड़े हुए आलू मिले हैं खाने के लिए, बल्कि ये देख कि जिस वक्त अल्लाह तबारक व तआला रिस्क की तकसीम फरमा रहे थे मुझ जैसे अदना बंदे को भी अल्लाह ने याद रखा और मेरे किस्मत का रिस्क अल्लाह ने मुझ तक पहुंचा दिया, इस पर मैं अल्लाह का शुक्र अदा कर रहा हूं। पांचवी चीज जिससे हुस्न खातिमा नसीब होता है, अहलुल्लाह की सोहबत, क्योंकि हदीस आपने सुने में शुरू में सुनी कह लोगो तुम जिस हालत में जिंदगी गुजारोगे उसी हालत में तुम्हारी मौत आएगी। अब जो लोग अहलुल्लाह सालिहीन नेक लोगों की सोहबत में रहेंगे इंशाल्लाह वो सोहबत असरअंदाज होगी और हुस्न खातिमा नसीब होगा। अल्लाह का इरशाद है या अय्युहल्लज़ीन आमनु तक़ुल्लाह व कूनु मअस सादिकीन, ईमान वालो अल्लाह से डरो और सादिकीन की सोहबत इख्तियार करो। हज़रत मुफ्ती शफी साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह मारिफुल कुरान जिन्होंने लिखी है, हजरत मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के वालिद बुजुर्गवार, वो फरमाते मैंने अल्लामा रूमी के एक शेर देखा तो मुझे कुछ खलजान हुआ। वो शेर ये है, यक जमाना सोहबत बाउलिया बेतरस सारा तात बेरिया। इसका मतलब यह है कि औलिया की सोहबत में अगर आदमी थोड़ी देर के लिए रहता है तो वो एक साल की बेरिया इबादत से भी ज्यादा बेहतर है। बेहतर असला ताते बेरिया यानी थोड़ी देर अहलुल्लाह की सोहबत इख्तियार करना 100 साल की बेरिया इबादत से बेहतर। तो हजरत मुफ्ती साहब फरमाते मुझे खलजान हो गया कि ये शायर हजरत अपनी तरफ से बस कुछ बातें बनाते रहते हैं, इतना मुबालगा इफरात और तफरीज से काम लिया कि अहलुल्लाह की सोहबत में थोड़ी देर का रहना इतना ज्यादा कि 100 साल की इबादत बेरिया से बढ़कर कैसे हो सकता है। चुनाचे वो हजरत थानवी से बयत थे, अपने शेख के पास गया, कहा कि हजरत अल्लामा रूमी की ये शेर मेरे समझ में नहीं आ रहा है कि अहलुल्लाह की सोहबत में थोड़ी देर का रहना 100 साल की बेरिया इबादत से कैसे बढ़ सकता है। हजरत थानवी ने फरमाया कि मैं इसका जवाब दूं तुमको, और उसके बाद फरमा पहले तो ये सुन लो, यक जमाना सोहबत बाउलिया बेहतर लख साला ताते बेरिया,
कि अहलुल्लाह की सोहबत में थोड़ी देर का रहना एक लाख साल की बेरिया इबादत से बेहतर है। अब हजरत मुफ्ती साहब तो और परेशान हो गए कि हजरत मेरे समझ में तो 100 साल नहीं आ रहे थे और आपने लाख साल कह दिया। तो हजरत ने फरमाया कि उसका जवाब सुनिए, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूं बल्कि मैं हदीस की रोशनी में उसका जवाब दूंगा। और पहले तो यह समझाया कि देखो, एक आदमी 100 साल तक इबादत कर रहा है, लेकिन क्या हुस्न खातिमा की गारंटी दी जा सकती है कि उसका खातिमा ईमान पर होगा, इसकी जमानत दी जा सकती है? एक आदमी 500 साल तक इबादत कर रहा है, बेरिया इबादत है, इखलास के साथ है, लेकिन हुस्न खातिमा? चुनाचे एक मिसाल पेश की कुरान मजीद से, वतलु आलिम नबा अल्लज़ी आतैना आयातिना फंसलख मिन अफात बा शैतान बलाम बिन बाउर की, जिसने तकरीबन 300-400 साल तक अल्लाह की इबादत की, लेकिन अल्लाह के नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ रिश्वत लेकर बद्दुआ करने के लिए बैठ गया। अल्लाह फरमाते हैं फमसलुहु कमसलिल कल्ब, उसकी मिसाल कुत्ते के मानिंद है। तो इतनी लंबी इबादत 300-400 साल की, लेकिन हुस्न खातिमा नसीब नहीं हुआ, शैतान का क्या हाल है? फकान मिनल गावीन, शैतान भी मलून मर्दूद क्यों हुआ, हालांकि बरसों इबादत किया था। फिर उसके बाद हजरत फरमाने लग गए कि देखो, सैकड़ों बरस की इबादत, लेकिन हुस्न खातिमा नसीब नहीं हुआ। और अहलुल्लाह की सोहबत के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हुमुल कौम ला यश्का जलीसुहुम, कि वो लोग हैं कि इनके साथ बैठने वाला भी महरूम नहीं होता। तो इसलिए फरमाया कि एक जमाना सोहबत बा औलिया, यानी औलिया की थोड़ी सी सोहबत 100 साल की बेरिया इबादत से इसलिए बेहतर है कि सुलहा अहलुल्लाह की सोहबत से हुस्न खातिमा नसीब होता है, खातिमा बिलखैर होता है। छठी चीज, अल्लाह से इजहार मोहब्बत, यानी हम अल्लाह ताला से अपनी मोहब्बत का इजहार करें, कौलन और फ़ैलन, जुबान से भी और अमल के जरिए से भी। क्योंकि जो अल्लाह से मोहब्बत का इजहार करेगा, क्या क़यामत में अल्लाह ताला कल उसको अपने दुश्मनों के सफ में खड़े करेंगे? ऐसा हो ही नहीं सकता। बल्कि ईमान की वजह से अल्लाह तबारक तआला जरूर जन्नत का दाखिला नसीब फरमाएंगे। अल्लाह से मोहब्बत का इजहार सिर्फ जुबानी जमा खर्च नहीं, बल्कि अमलन भी, जुबान से भी हो और अमल से भी हो। वरना राबिया बसरिया फरमाती हैं, तासिर इला व तसारु हुब्बहु हाजा अल-अम्र फिल क़ियास बईदुन, कि तू अल्लाह की नाफरमानी करता है और उससे मोहब्बत का दम भरता है, मेरी जिंदगी ये कसम ये चीज नामुमकिन है। यानी मोहब्बत का जब दम भरते हो तो अल्लाह के आकाम पर मर मिटो, उसके मंशा के मुताबिक जिंदगी गुजारो। सातवीं चीज जिससे हुस्न खातिमा नसीब होता है, खौफ खुदा की वजह से गुनाह को छोड़ना। एक तो गुनाह का छोड़ना इस वजह से होता है कि सीसी कैमरे लगे हुए हैं, या फिर रास फाश हो जाएगा तो लोग जूते मारेंगे, या किसी बड़े को इत्तला हो गई तो खबर गिरी होगी वगैरह। तो इसको कहते हैं गुनाह का छोड़ना मखलूक के डर से, और एक है गुनाह का छोड़ना खालिक के डर से, अल्लाह के डर से गुनाह को छोड़ना। जैसे रमज़ान में एक उनवान आया था अर्श के साए तले, और उसमें बतलाया गया था कि कोई ऐसी हसीन व जमील औरत बुराई की तरफ बुला रही है किसी नौजवान को जो ऊंचे खानदान की ऊंचे ओहदे वाली है, और ये नौजवान कहता है इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूँ। अल्लाह तबारक तआला ऐसे नौजवान को अर्श के साए में जगह अता फरमाएंगे। इसी तरह अगर किसी औरत को कोई हसीन व जमील नौजवान ऊंचे ओहदे वाला माल वजाहत वाला बुराई के लिए बुला रहा है और अल्लाह की बंदी कहती है इन्नी अखाफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरती हूँ, अल्लाह इसको भी अर्श के साए में जगह अता फरमाएगा। तो गुनाह का छोड़ना खौफ खुदा की वजह से हो, मखलूक की वजह से नहीं। चुनाचे हज़रत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने के एक अजीब वाकया है और अजीब फतवा इमाम शाफी का। हाकिम वक्त उस वक्त का बादशाह, वो अपनी बीवी के साथ बैठा हुआ था और बीवी किसी वजह से नाराज़ थी उनकी। बड़ा इबरत का वाकया है। अब ये बेचारा जितना समझाना चाहता है वो उतना अकड़ रही है, ये करीब जाना चाहता है वो धुतकार रही है, ये मोहब्बत से पेश आना चाहता है वो गज़बनाक हो रही है। हत्ता के बिलाखिर मारे गुस्से के जो जहर पी हुई थी, गुस्से में भरी हुई थी, बेअख्तियार उसने कह दिया अपने शोहर से कि तू जहन्नमी है, तू जहन्नमी, इतना पारा चढ़ा हुआ था उसका, तू जहन्नमी है। और जाहरी बात है, गुस्से का जब जहर पीता है आदमी, ये जहर इसलिए कह रहा हूं मैं कि जैसे जहर से जिस्मानी मौत होती है, गुस्से के जहर से रूहानी मौत होती है।
साफ कहा उसने कि तू जहन्नमी है। अब इसका भी पारा चढ़ गया कि मैं तो इसको इतना मना रहा हूं, नाज नखरे बर्दाश्त कर रहा हूं, ये मुझको जहन्नमी कहती है। फौरन इसने कहा कि अगर मैं जहन्नमी हूं तो तुझको तीन तलाक, मैं जहन्नमी हूं तो तुझको तीन तलाक। अब तो रात तो जैसे तैसे गुजर गई, सुबह होने के बाद कलामुल्लैल यमहुहुन नहार, रात की बातों को दिन मिटा देता है। दोनों का पारा उतर गया था। अब ये बड़ी परेशान कि मैं उसको कुछ और कहते तो बेहतर होता, मैंने उसको जहन्नमी क्यों कहा। और ये हाकिम वक्त बादशाह यूं कह रहा है कि मैं कोई और सजा देता तो बेहतर था, मैंने उसको तीन तलाक क्यों दिया और अब मेरा कैसे होगा। चुनाचे पूरे आबादी के अंदर ये बात तश तश बाम हो गई, हर तरफ यही चर्चा होने लग गया कि बादशाह वक्त की बीवी ने उसको जहन्नमी कहा और उसने कहा कि अगर मैं जहन्नमी तो तुझको तीन तलाक। हर छोटे बड़े की जुबान पर यही चर्चा था। अब लोग परेशान हो गए, कहा कि भाई इसका कौन फैसला करेगा कि ये जहन्नमी है या जन्नती है, इसका फैसला तो आखिरत में होगा, दुनिया में तो कोई ऐसा आला वजूद में नहीं आया कि किसी के जहन्नमी या जन्नती होने का फैसला कर ले, अब इसका फैसला तो क़यामत में होगा। जैसे हजरत बड़े पुरसोज अंदाज में पढ़ते थे, कौन मकबूल है कौन मरदूद है, बेखबर क्या खबर तुझको क्या कौन है, कौन मकबूल है कौन मरदूद है, बेखबर क्या खबर तुझको क्या कौन है, जब तुलेंगे अमल सब के मीजान पर तब खुलेगा कि खोटा खरा कौन है। तब दुनिया में कैसे फैसला कर सकते हैं इसका कि कौन खरा कौन खोटा। चुनाचे शुदा शुदा ये बात हजरत इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह के पास पहुंची। हजरत इमाम शाफी ने फरमाया कि मुझे उसके शोहर से बात कराओ, बादशाह वक्त से तन्हाई के अंदर हम दोनों रहेंगे, मैं कुछ सवालात करूं वो जवाब देंगे और फिर मैं इसका मसला और हल बतलाऊंगा। चुनाचे तन्हाई में बादशाह को बुलाया गया। इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने उनसे एक सवाल किया कि अच्छा आप मुझे ये बतलाइए, क्या आपने कभी पूरी जिंदगी में अल्लाह से डर कर किसी गुनाह को छोड़ा है। उसने सोच कर कहा कि हाँ, एक दफ़ा ऐसा मामला हुआ कि मैं अपने योमिया मशगूलियात से फारिग होकर अपने ख्वाबगाह में पहुंचा बेडरूम के अंदर, तो घर में काम करने वाली एक नौजवान बच्ची जवानुल उम्र जो बड़ी हसीन व जमील थी वो कमरे में मौजूद थी, कुछ काम में मशगूल, उसको देखा मैं उभरता हुआ हुस्न और उसकी जवानी, बस फौरन शैतान ने मुझ पर हमला किया, मेरे दिल में बुराई का ख्याल आया और मैंने दरवाजे की कुंडी बंद कर दी, कुंडी चढ़ा दी। और जब उसके तरफ बढ़ने लग गया और उसने महसूस किया तो बेख्तियार उसने कहा अय्युहल मलिक इत्तकिल्लाह, ओ बादशाह अल्लाह से डर। बस अल्लाह का नाम सुनते ही मैंने फौरन वहां से वापस आ गया, दरवाजा खोलकर उसको मैंने चलता कर दिया। हालांकि मैं हाकिम वक्त था, अगर बुराई करता तो मेरा कौन क्या बिगाड़ सकता था, लेकिन अल्लाह से डर इस जुमले ने मुझ पर असर किया और मैंने उसको छोड़ दिया। इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने फतवा दे दिया कि तू जहन्नमी नहीं है और तलाक वाके नहीं हुई, क्योंकि जब तू जहन्नमी नहीं है तो तलाक वाके नहीं हुई, तूने कंडीशन के साथ तलाक दी थी, अगर मैं जहन्नमी तो तुझको तीन तलाक, तो जाहिर बात है कि तुझको तू जहन्नमी नहीं है लिहाजा तलाक भी वाके नहीं हुई। अब लोगों ने कहा कि अजीब बात है, इमाम शाफी को कैसे पता चल गया कि जहन्नमी है कि नहीं है वगैरह वगैरह। तो इमाम शाफी अलैहि रहमा फरमाने लग गए मैंने अपनी तरफ से फतवा नहीं दिया बल्कि अल्लाह तबारक व तआला फतवा दे रहे हैं। व अम्मा मन खाफ मकाम रब्बिहि व नहा नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नत हियल मावा, कि जो शख्स अपने आप को अल्लाह ताला के सामने खड़ा होने से डरता रहे और अपने नफ्स को ख्वाहिशात की पैरवी करने से रोके उसका ठिकाना जन्नत है। लिहाजा मैं कहाँ फतवा दे रहा हूं बल्कि अल्लाह फतवा दे रहे हैं कि यह शख्स जन्नती है। तो जो शख्स अल्लाह से डर कर गुनाहों को छोड़ता है उससे इंशाअल्लाह उसको हुस्न खातिमा नसीब होगा। आठवीं बात, अजान का जवाब देना। बुखारी शरीफ की हदीस है कि तुम उसी तरह कलेमात कहो जिस तरह मुअज्जिन कहता है, यानि अल्लाह अकबर के जवाब में अल्लाह अकबर और हयालतैन के जवाब में हाउकला, यानि हयालसला और हय्या अलफलाह के जवाब में ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्ला। आखिर में हुजूर ने फरमाया कि जो अजान के कलेमात को दोहराता है, अजान के बाद के दुआ पढ़ता है, हल्लत लहु शफाती यौमल क़ियामा, बुखारी शरीफ की हदीस है कि क़यामत के दिन उसको मेरी शफात लाजमी तौर पर मिलकर रहेगी, जिससे मालूम हुआ कि उसको हुस्न खातिमा नसीब होगा। चुनाते हजरत अहमद अली लाहौरी रहमतुल्लाह ताला अलैह अक्सर बयानात में फरमाया करते थे कि अजान का जवाब दो, अजान का जवाब देने पर हुस्न खातिमा नसीब होगा।
जुबैदा खातून का नाम आपने सुना, हारून रशीद की अहलिया मोहतरमा, उनके इंतकाल के बाद एक शख्स ने उनको ख्वाब में देखा, पूछा कि जुबैदा तुम्हारे साथ क्या गुजरा, कैसी बनी। फरमा अल्लाह ने मेरी मगफरत फरमा दी। कहा तुम्हारी मगफरत होनी चाहिए थी क्योंकि तुमने ताइफ से लेकर मीना मुजदलफर और अरफात तक पानी की नहर निकाली थी हजारों दीनार खर्च करके, तो इस अमल से शायद तुम्हारी मगफरत हुई होगी। कहा नहीं नहीं, इससे नहीं, बल्कि एक ऐसा छोटा अमल जिसको मैं बहुत छोटा समझती थी अल्लाह ने उसको जरिया बनाकर मगफरत फरमा दी। और वो अमल ये था कि मैं एक मरतबा दस्तर पर बैठी हुई लुकमा तोड़कर सालन में डुबो कर मुंह में रखना चाहती थी कि अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर की आवाज आई, तो फौरन मैंने देखा कि मेरा दुपट्टा कुछ सरका हुआ था सर पर से, उसको सीधा किया और मैंने अजान का जवाब दिया। बस इस अमल की बुनियाद पर अल्लाह ने फरमाया कि तुमने मेरे नाम की आजमत की, आज हम तुमको बख्शिश अता फरमाते हैं, बख्श देते हैं। तो अजान का जवाब देना, हमारे घर में बच्चों को भी इसकी मश करवाइए, खवातीन भी अजान का जवाब दे और अजान के बाद की दुआ पढ़े। और बात मकाम महमूद अन लजी वादता, उस दुआ में ये अल्फाज भी हैं कि हम अल्लाह के नबी के हक में दुआ फरमा रहे हैं, हालांकि वो मकाम तो आपके लिखते हैं लेकिन उंगली कटाकर हमारा नाम भी शहीदों में आ जावे, इसलिए हम इस दुआ को पढ़ें। हल्लत लहु शफाती यौमल क़ियामा, कि अजान के बाद की दुआ पढ़ने से और अजान का जवाब देने से हुस्न खातिमा नसीब होगा। नंबर 9, कलमे तैयबा की कसरत, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, बार बार इस कलमे को पढ़ते रहें क्योंकि ये अफजलु जिक्र बतलाया गया, और जो आदमी अपनी जिंदगी में इसका एहतमाम करता है अल्लाह ताला बवक्त मर्ग इस कलमे को उसके जुबान पर जारी फरमाते हैं। बुखारी शरीफ की रिवायत, मन का आखिर कलाम ला इलाहा इल्लल्लाह दखल अल जन्ना, जिसका आखिरी कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह होगा अल्लाह उसको जन्नत का दाखिला नसीब फरमाएंगे। बल्कि हदीस में है लक्किनु मौताकुम ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अपने मुर्दों को ला इलाहा इल्लल्लाह की तलकीन करो। तलकीन का क्या मतलब, हम मुर्दे के करीब बैठकर हम खुद पढ़ें ब आवाज बुलंद सुनकर, इंशाल्लाह वो भी पढ़ेंगे। ये नहीं कि तू पढ़ कलमा पढ़, क्योंकि बीमारी की तकलीफ में होता है, वो बीमारी की वजह से परेशान होता है, अगर कह जाए कि नहीं पढ़ता तो नौज़ बिल्लाह बदशुगुनी होगी, बदफाली होगी, इसलिए ब आवाज बुलंद वहां पर पढ़ें। लेकिन आजकल अफसोस तो ये है कि अगर घर में कोई मैयत है तो नवासियां पोतियां आकर कहते हैं दादा मुझको पहचाने मैं कौन हूं, बेटी कहती है मुझको नहीं पहचानते, अरे क्या पहचानना है तुम्हारे को, जिंदगी भर पहचानते रहे अब तुम्हें क्या पहचान है, अब इसको अल्लाह की पहचान करने दो। और अगर दवाखाने में, तो हजरत ने एक अजीब चीज की तरफ इशारा फरमाया कि तकलीफ की वजह से बाज मरतबा उसको बेहोशी के इंजेक्शन दे देते हैं। गैर मुस्लिमों के लिए तो बेहतर है तकलीफ से बचाने के लिए, वो जो चाहे करें, लेकिन डॉक्टरों को महसूस हो गया कि इसका आखिरी वक्त आ गया, फरमाया उसको बेहोशी का टीका हरगिज मत लगाओ, दूसरी दवाएं दो, दूसरा इलाज उसका करवाओ, लेकिन बेहोशी का टीका देना इस बात की अलामत है कि गोया उसको बेहोश करके उसी हालत में उसकी रूह निकल रही है। अगर होश हवाश सालिम रहेंगे तो इंशाल्लाह वो कलेमा पड़ेगा। चुनाचे एक मुहदिस हजरत अबू जुरआ, इनका नाम बार बार अहदीस में आता है सिलसिले सनद के अंदर, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के शागिर्द हैं, ये ताबई हैं मशहूर और बहुत बड़े मुहदिस, कई शागिर्द थे उनके। जब उनका आखिरी वक्त आ गया तो उनके शागिर्द जमा हो गए, अब किसी की हिम्मत नहीं हो रही कि हम हजरत को कलमे की कैसे तलकीन करें क्या करें। वो भी बड़े जहन थे, उन्होंने वो हदीस पढ़ना शुरू किया, हदसने फुलान फुलान फुलान, कि मुझे फुलाने फुलाने बयान किया, नबी जुरा था नबी हुरैरा था, मन का ना आखिर कलमती ही इतना कहना था, आगे उन्होंने कह दिया ला इलाहा इल्लल्लाह, क्योंकि उनको पूरी सनद और हदीस आ गई। और उतने ही देर में उनका जुबान की जब से कलमा अदा हुआ ला इलाहा इल्लल्लाह रूह परवास कर गई, गोया दखल अल जन्ना अमली तौर पर साबित हो गया। तो इसलिए फरमाया कि कलमे की खूब कसरत हो। खातिमा बिल खैर की 10वीं चीज है और आखिरी उसने खातिमा का जो 10 असबाब हैं उसमें 10वां सबब यह है, खातिमा बिल खैर की दुआ करें कि अल्लाह में हुस्न खातिमा नसीब फरमा। चुनाचे हदीस में है अल्लाहु बारिक लना फिल मौत व फी मबादल मौत, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ फरमाते थे कि अल्लाह में मौत में और मौत के माबादी जिंदगी में बरकत आता फरमा। अल्लाहु बारिक लना फिल मौत व फी मबादल मौत। फिर इसी तरह या हय्यु या कय्यूम बिरहमतिका नस्तगीस, इसका भी हम खूब एहतमाम करें। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बाद इज़ हदैतना, क्या है अल्लाह हिदायत के बाद आप हमारे दिलों को टेढ़ा न फरमाइए।
इसी तरह अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका अल-जन्ना व अऊज़ु बिका मिनन-नार। तो दरअसल नफ्स और शैतान की हमारी जंग है और ये मुसलसल चलती रहेगी, जिंदगी भर चलती रहेगी। कभी नफ्स और शैतान हमको पछाड़ेगा, कभी हम उसको पछाड़े, और उस वक्त होगा जब हम चौकन ना रहें। और अगर मुतमैन होकर बैठ गए कि माशाल्लाह मैं तो बड़ा नेक और साले हूँ और अब मुझे सुलूक के सारे मनाजिल हासिल हो चुके हैं, मारिफत के मैं मनाजिल तय कर रहा हूँ, अब मुझे जिद्दोजहद की और इस्तेकामत के लिए मेहनत की ज़रूरत नहीं है, तो वहीं से उसका जवाल शुरू होगा। हमारी हालत तो ऐसी है, पहले गिरे, गिर कर उठे, उठकर चले, इस तरह से तय की हमने ये मंजिलें, यानी गिरते हैं फिर उठते हैं फिर गिरते हैं। इसी को तो फरमाया वल्लज़ीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, कि जो लोग हमारे रास्ते में मशक्क़त करते हैं, जिद्दोजहद करते हैं, हम उनके लिए ज़रूर रास्ते खोल देंगे। हज़रत थानवी अलैहि रहमा फरमाते हैं जैसे छोटा बच्चा जो अभी अभी चलना सीख रहा है वो किस तरह गिरते पड़ते चलता है, उसके वालिद उसको कहते हैं आइए आइए, और जहाँ लुढ़कने लग गया सहारा देते हैं, इसी तरह अल्लाह की रहमत भी आकर हमको सहारा देती है। तो आइए हम इन 10 असबाब के अख्तियार करने वाले बन जाएं, जिसके ज़रिए से इंशाअल्लाह हुस्न खातिमा नसीब होगा।